Hi guys, welcome back to my channel. Apman sab bala se kono hope kora se do video upload nukura 2 दिन हो जैसे मैं ले बदन ठीक थका नहीं मैं दोबारा video भी upload करो ले ना पड़ा हो जैसे और मैं बस्ती ना जाता तो इन्हीं daily vlog लगा वो इन्हीं का भावना प्रोडक्शन वाले भी daily vlog तो लगा वाले भी शी अलग भावना कर सही भी अलग ताना से तो एक खाली एक रूम दे ब्रो उधर वीडियो को ढका पे मन भी सही नाल चला के जाओ इधर डेली व्लॉग तो न बनाओ जाओ बस्ती गौर जब छेदे मैं डेली व्लॉग बनाओ तो आप मन नाल छिनो है ना इन्हीं का सपोर्ट कर दी था कि भी मैं भी फेब्रुआरी दे जो जाओ ले ऐसे मैं ना फेब्रुआरी महीना दे जो जाओ ले ऐसे यूरी मौजन और मैं लम्बा के जो ताई काम कर था वो और मैं बदन भी थकान ठीक थकान है तो 3 दिन थे ना सर्दी बुखार खांसी इन्हीं का होई था वीडियो भी बनाओ पड़ा ना होले भी डेली व्लॉग तो बनाओ ले अलग तान आसे इधर बस्ती ना जा तक तो डेली व्लॉग तो न बनाए ना था वो कि जा बस्ती जा जब इधर जमते मैं एवरी डे मिस न करना वीडियो बनाओ ले तो भावना करा से तो अपन इन्हीं का सपोर्ट भी शे लगे आसे तो अपन आलची नो इन्हीं का सपोर्ट कर दी था कि भी और मैं इधर दवाई दुआन खाई ना बाहर और गर्म पानी मॉर्निंग दे उठी ना गरम पानी का ग्लास भी सब भांगी जाए इधर लेतरा नोई रे बिटोर दे इन्हीं का भांगी जाला तेंजर ट्राई करने वाला ना और इधर दवाई इधर अन खासे में सर्दी खांसी बुखार इन्हीं का होता है ना व्लॉग भी बनाओ ना पड़ेगी ना और यूरी तो खुद बोला है ताई भी मन दुख पड़ा था जब बस ताई के पीछे मुकबांग करो दिवा चिकन ला दे सही Zube, किसने पकड़ा बोला अनोशेष मना हाँ नहीं था अनोशेष मा चलो तू इधर दवाई खाओ इधर दवाई इधर 3टा खाप चिदे इधर 3टा खाप चिदे इधर after 20 minutes और इधर 2टा खाओ इधर 2टा खाओ आगे इधर 2टा खाओ आगे इधर 3टा खाओ इधर चिदे 20 minutes चिदे और उधर खाओ आज जो दवाई खाला मुकबांग कुड़ो बिशे दुकान से खासी कुरी ना जस्ट भी बिशे जालो खासी भी करो मन ना तक नहीं कहा सीधा तो दवाई तो खासी वाली भी दवाई खा दम दे अलग आराम पाओ और भी इन्हीं का सेम हो जाए और पहला तो मुकबांग वीडियो भी ठीक पा बनाए था कि मैं वीडियो पुराना खानते जाए ना सही शुक्ला मैं भी देखो वीडियो जो मुकबांग करा खान भी बेसि दिगदार आसे पैसा पूरा इन्वेस्ट हो पूरा जाए मुकबांग वीडियो बना दो पान हो ना बोलता पैसा खर्चा है तो हम मुकबांग वीडियो करा खान दो को गले थका मानो खान करने आसे तान फर्स्ट जो पैसा दो किमान जाए था भी वीडियो बनाए रही वो लास्ट है तान सब्सक्राइबर खान बेसि होसे व्यू खान बेसि पाओले शुरू हो जाए सगले तान आराम राइने इधर रिकवर दो करबो पारे होले बे महान मोइनसिना खान दो तो न हो मुकबांग वीडियो दो ना इन्हें व्लॉग खान की खान तो इन्हें अंदाज की मान बनाओ जानसे गले व्लॉग तो इन्हें बनाओ ले पैसा खर्चा इमान दो ना जाए होले मुकबांग वीडियो खान दो बा मांस खान किनिबो की खान किनिबो बेसि खर्चा इधर मुकबांग वीडियो तो करो मन ना था जैसे मैं इधर तो इधर अलग बोले ना यूरी के बाद खिलाई दिवो अपन आलचिनो इन्हें सही था कि ताइला मुकबांग वीडियो साव मन था गले कला सब्जी कल रात बनाई ना रखी जाला अलग गरम कर दे इतना दे खिलाओ लेना और नंबर अलग गरम कर ले तो ताला बात ओलाई दिसे मांस अलग छोटे नगर दिले तब आगे मांस पूरा खाई लो इधर अलग चपाई दो खावले शुरू हस तब बदन ठीक ना
তাইবি তো কিবা যাবে মহিলা যাবে না বিজন লাগাও লা আলেবে এই দেখো যাবা লাগাও নাজনে গর আপছে দে তাদেবা বিজন লাগাই দিব দে বিজন লাগাও লেবে দিকদার হস আলো শুটবে নেই চা খাবে বেশি দিন ছেড়ে চিকেন খাওয়া যাবে start cross de por chuma sa sa khum mo pa chaw vi ge विश्व कमजोर हो जाए तो आने दो के बाद ज़्यादा हम ना लेतरा ज़्यादा हम मुरम भी लाए एक महीना तक तो जाए नहीं गए ना कि मन जाए नाजने मैं भी भाल के नाजने हाले गौर पूरा लेतरा हो जाए चलाए कान इन्हीं का लेतरा ज़्यादा हम बात सब भी भाल के नाखा हो जाए विश्व कमजोर हो जाए हाँ नागालैंड जाओ मनुष्य डिमापुर नागालैंड जाए जैसे गुले ये भी चिकन सिकन को ना लगे मुझे जंगल दे बेराए बेराए ना चूहा खान बिसारे बिसारे ना ये तो खेलाओ लाए मैं लगा मिस मैं नबुकिया हो जाला बुखाई दिसे ताई बात ताई दोसा दिन दे दो बात बोर तक है दे फुल रा ताई भोजन ठीक नहीं ना बात खाने मन खाओ मन ना वाला मांस ही बिसारी ना कर चलो तो वीडियो तो इमानी करो भगवान इनका सपोर्ट कर दी थी मैं भी घर जब से डेली व्लॉग बनाओ और भोजन भी ठीक नहीं दुबरा मैं वीडियो भी लगाओ ना पड़ा से 2 दिन तो खाली डेली व्लॉग लगाओ ले तो बेसि दिगदार है इफाले ना इले गरम भिडियो देबरा बनाई थाके बोले तो आप भी चाय चाय नाल छो যাব मैं फेब्रुआरी दे घर जासे तो यूट्यूब से मैं डेली व्लॉग बनाओ कोशिश करो आप सब भाल के थी भी नेक्स्ट वीडियो दे लग को दे छो बाय बाय भाई यूरे ओए द चैनल सब्सक्राइब शेवसली भी दे आना तो पहले खाए ओए चो आना तो खास ना गिरा से नजनो